ई रिक्शा रिपेयरिंग के नाम से मैंने यूट्यूब चैनल बनाया है। आज हमारे पास एक कस्टमर और आए हैं जिनके अगले टायर से आवाज़ आ रहा है। कैमरामैन आपको चेक कराते हैं इसका आवाज़, इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसका जो हैंडल है थोड़ा टाइट चल रहा है और नीचे से गुगू की आवाज़ आ रही है। आवाज़ आप सुन सकते हैं। जानिए कस्टमर किस तरह कष्ट सह रहा है इस चीज़ को। हमारे कस्टमर है, इनसे बात करते हैं। आइए कस्टमर जी, कैमरामैन इनको फोकस करिए। हाँ जी, बोलिए। नमस्कार जी। ये मतलब कि गाड़ी है ना, ब्रेक नहीं लगता एक तो, दूसरा है ना जो इसका बैरिंग है, बैरिंग के अंदर से साउंड आता है, ठक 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 का थोड़ा थोड़ा ब्रीक ब्रीक हल्का हल्का साउंड आता है। बस इसलिए आप रिपेयर कर दो, डोर नया डालते या नया। और देखो इसमें टायर में क्लियर है, आपको जो मैं चेक कराया था दिया हुआ है, उसको हम सही करते हैं।